ये देखिए दोस्तों, ये बकरा अपने आप को इस फार्म का नवाब समझता है, बाबू साहब समझता है। इनको जो भी चाहिए यहाँ बैठे बैठे इनके पास ला के दिया जाएगा तो ये खाएंगे, अन्यथा नहीं खाएंगे। देखिए किस तरीका से घर की बची हुई सब्जियों की छिलकों को ये जो है कि बैठ करके मजे लेकर के आनंद से जो है कि खा रहे हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नया, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार। और दूसरों को भी खाना नहीं देगा ये, देखिए।